सो हाय दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो आज हम लोग आए हैं रायगढ़, जो कि देख सकते हैं बारात एंड व्हील्स का ही सेटअप लगा रहे हैं। ये लगा है अपना 8 RP MI बार बाद में बढ़ेंगे। साउंड चेक करना है, जो कि हम लोग का गाड़ी यहीं खड़ा हुआ था। ये रहा आकाश का घर और अभी लाए हैं डीजे। और ये आकाश देख सकते हैं स्वागत कर रहा है हम लोग का। धन्यवाद धन्यवाद। फूलों के साथ हार्दिक स्वागत करते हुए देख सकते हैं। ये रहा कुछ इस प्रकार का लुक आ रहा है। साइड में फूल दिए हुए हैं, इधर पूरा देख सकते हैं बारात एंड व्हील्स वाला सेटअप वो किए हैं हम लोग अभी इसको। और ये अपना फैन फॉलोइंग बच्चे लोग देख सकते हैं, जो कि हमेशा ही रहते हैं। वहाँ स्कूल है और ये लोग पढ़ाई छोड़ के इधर सेटअप देखने आए हैं। पढ़ाई नहीं हो रहा है गाइस। और ये जो बगल में है ये जेल का दीवार है, जो कि रायगढ़ जेल है। यहाँ पे कैदियों को रखा जाता है जस्ट इसके पीछे में। और ये अपना डीजे भरत, जो कि वायर खोल रहा है। इन लोग को मैं कल कटर ला के दिया, तो देख सकते हैं इन लोग का कारनामा। ये देख, यहाँ पूरा काट दिए इन लोग। टेप निकालने के जगह में पूरा काट दिए। अभी कहीं रख। और सामने से कुछ इस प्रकार का लुक आ रहा है। फूल वगैरह पूरा डेकोरेशन हुआ है। थोड़ा सा काम है उसको करना है, उसके बाद साउंड चेक करके निकलना है। जो कि बाराती आ रहा है हमारे साइड से ही, बनई से संजय भाई का है। तो देख सकते हैं पूरा सेटअप। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पर बने रहिएगा, दिखाएंगे आगे आज क्या क्या होगा और कितना मज़ा आएगा। सो फाइनली दोस्तों, अभी हम लोग किरोड़ी मल पहुंच चुके हैं, देख सकते हैं, जो कि रायगढ़ किरोड़ी मल है। और ये रहा आज का हम लोग का सेटअप, देख सकते हैं। संजय भाई की बारात है, जो हमारे साइड बनई से ही आए हुए हैं रायगढ़। हम लोग का सेटअप पूरा हो चुका है। साउंड चेक वगैरह हम लोग यहाँ पूरा कर चुके हैं। और बाराती आने में थोड़ा टाइम है, तो इसलिए अभी हम लोग साउंड वगैरह चेक करके रुके हुए हैं। अभी डीजू वगैरह बंद करके रुक बैठे वो रहेंगे, वेट करेंगे उनका। और देख सकते हैं पूरा सेटअप हम लोग का रेडी है। ये तो दोस्तों अभी रात को हो गया है 9:47, देख सकते हैं। और बाराती अभी तक नहीं पहुंचे हैं, जो कि हम लोग शाम को यहाँ 5 बजे से पहुंच चुके हैं। और बाराती अभी तक नहीं पहुंचे हैं। स्पॉट पे हम लोग 5 बजे से आ चुके थे। देख सकते हैं पूरा सेटअप रेडी करके बैठे हम लोग का सबका हालत ख़राब हो गया है। अब आगे में थे हम लोग। अभी यहाँ से बाराती नहीं आएंगे, यहीं से निकलना है बाराती के, तो इसके लिए यहाँ सेटअप लगा चुके हैं। देख सकते हैं ये रहा अपना सेटअप। तो शिवम, 2 शब्द बोल दो यार, इतना लेट से बैठे हैं तो कैसा लग रहा है? अब इसके लिए क्या ही बोलूँ, ये अलग दुनिया का आदमी है भाई, हमारे दुनिया का नहीं है ये। इसको मंगल ग्रह से लाए थे इसके मम्मी पापा। क्या बात कर रहे रे बाबा? अरे बहुत मेहनत किया भाई। ये पूरा लेटर MI बार वायरिंग पूरा कंप्लीट यही किया है। और आकाश पूरा प्रोग्रामिंग किया है। बांधा शिवम है, वायरिंग ये आकाश किया हुआ है। और ये सागर भाई से 2 शब्द पूछते हैं, कैसा लग रहा है भाई आज का? बहुत बेहतर। कैसा लग रहा है यहाँ 5 बजे से बैठे हुए? बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को। मजा आ रहा है ना? ज्यादा दुख नहीं हो रहा है, बस इसका फेस रिवील हो गया, वही थोड़ा दुख लग रहा है। अरे हाँ, तो वीडियो पर बनी रही है दोस्तों, दिखाएंगे आगे आज क्या क्या होगा। तो दोस्तों अभी बाराती पहुंच रहा है, देख सकते हैं। रात का 10:17 हो चुका है और बाराती अभी आए हैं। और हम लोग भी साउंड स्टार्ट कर चुके हैं अपना सेटअप को, देख सकते हैं। ये रहा अपना लोगो, राम ऑडियो। दिखाते हैं, चलिए आगे। कुछ इस प्रकार का MI बार साइड में दिए हुए हैं, क्योंकि आगे में जगह कम था। मेरा साइड में फूल दिए हुए हैं।
मुझसे शादी करोगी, मुझसे शादी करोगी, मुझसे शादी करोगी, मुझसे शादी करोगी, और कब तक जवानी छुपाओगी रानी। अच्छा लगा ना मैं जब दिल न लगे दिल का हमारी गली आ जाना
सो फाइनली दोस्तों हम लोग का सेटअप बंद हो चुका है। बाराती लोग को छोड़ छाड़ के हम लोग आ गए हैं क्योंकि बहुत लेट हो रहा था और पूरा अभी सेटअप खोल रहे हैं जो कि रास्ते में है। शादी का प्रोग्राम पूरा ख़त्म हो गया और ये शख्स को देख सकते हैं, डीजे सागर आज फुल निकाल रहा है मेहनत करते हुए क्योंकि बहुत नाचा है गाड़ी में। और वो साहब को देख सकते हैं अपनी मैडम के साथ पूरा बिजी रहते हुए। हाँ। तो दोस्तों आज बहुत मज़ा आया और कमेंट करके बताना आज का सेटअप कैसा लग रहा था। अभी पूरा सारपी उर्पी खोलेंगे और क्योंकि कल एक बुकिंग है तो कल करना है, फिर कल 23 को बुकिंग है, फिर 25 को फिर बुकिंग है, तो अलग अलग सेटअप करना है। तो इसके चक्कर में ना हम लोग को पूरा अभी खोल के यहाँ से जाना है घरगोड़ा क्योंकि बहुत दूर है घरगोड़ा। तो
उतना में नहीं ले जा सकते हैं पूरा बांध के, बहुत ट्रक वगैरह चलता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, और कमेंट करके बताना भाई लोग सेटअप कैसा लग रहा था। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और वीडियो को कर देना लाइक। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे।